الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما ومن أحب عبدا لا يحبه إلا لله من يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تین چیزیں جس کے اندر ہوں گی تو ان کے ذریعے سے اس کو ایمان کی چاشنی نصیب ہو جائے گی، ایمان کی حلاوت مل جائے گی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ حدیث مروی ہے، انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ حدیث روایت کی گئی ہے۔ انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم، مدینہ منورہ کے انصاری صحابی ہیں انس ابن مالک۔ ان کی والدہ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا وہ مشہور صحابیہ ہیں جن کے شوہر کا نام ہے ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو ایک سوال یہ پیدا ہوا ہوگا کہ انس بن مالک، یہ تو مالک ہیں ان کے والد اور ام سلیم کے شوہر ابو طلحہ ہیں، تو اس کا جواب یہ ہے کہ ابو طلحہ سے بعد میں شادی ہوئی، پہلے وہ مالک کے نکاح میں تھی۔ حضرت ام سلیم مالک کے نکاح میں تھی، مالک ابن النضر، تو ان سے حضرت انس پیدا ہوئے تھے۔ جب وہ مالک ابن النضر کے نکاح میں تھی تب حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی تھی، اور مالک ابن النضر یہ کفر کی حالت ہی میں انتقال کر گئے، وہ مسلمان نہیں ہوئے۔ حضرت انس کے جو والد ہے اصلی، وہ کفر کی حالت ہی میں انتقال کر گئے۔ پھر ان کے انتقال کے بعد جب حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ کی عدت گزر گئی تو ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پیغام بھیجا۔ اس وقت ابو طلحہ ایمان نہیں لائے تھے، تو ام سلیم نے اس کا جواب دیا، ابو طلحہ تمہارا مقام اور مرتبہ انصار میں، قبیلے میں، خزرج کے قبیلے کے ہیں، تو وہ بہت اعلیٰ اور ارفع مرتبہ ہے، اور تم جیسے لوگوں کا پیغام رد نہیں کیا جا سکتا، لیکن تم مشرک ہو اور میں مسلمان ہوں، اور مسلمان عورت مشرک سے نکاح نہیں کر سکتی۔ تم اگر مسلمان ہو جاؤ تو میں نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں، اور مہر وغیرہ بھی میں معاف کر دوں گی اپنا۔ تو پھر ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام سے مشرف ہوئے اور بڑے اعلیٰ درجے کے صحابی ہوئے۔ تو
तो हजरत अनस के सौतेले वाकिफ हैं गोया कि हजरत अबू तलहा रजी अल्लाह तआला। मदीना मुनव्वरा जब हिजरत करके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए तो हजरत उम्मे सुलेम इनका हाथ पकड़कर लाई, 10 साल के थे उस वक्त। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु 10 साल के थे और कहने लगी उम्मे सुलेम, उम्मे सुलेम का नाम रुमैसा या हुमैसा बताया है। उम्मे सुलेम कुनियत है, एक लकब होता है कुनियत और एक नाम होता है, उनका नाम रुमैसा या हुमैसा बताया है और उम्मे सुलेम उनकी कुनियत है। तो अर्ज किया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर कि या रसूलल्लाह, आप हमारे दियार में तशरीफ लाए हैं, हमारे तो मुकद्दर चमक गए और हमारी खुशी दोबाला हो गई है आपके आने से, और आपके ज़रिए से अल्लाह ताला ने हमें इस्लाम अता किया है और यहाँ के लोग आपकी खिदमत में हदीये तहाइफ पेश कर रहे हैं, कोई घर पेश कर रहा है, कोई क्या पेश कर रहा है, मेरे पास तो कुछ नहीं है देने के लिए, मैं अपना ये बेटा लाई हूँ, इसको कबूल कर लीजिए, ये आपकी खिदमत करें। तो हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को पेश कर दिया, तब से वो हजरत की खिदमत में रहे, साये के तरीके से रहे और 10 साल तक उन्होंने मदीना मुनव्वरा की पूरी ज़िंदगी में खिदमत की। कहते हैं कि ख़दम तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 सनीन, मैंने 10 साल तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की। फमा क़ाल ली शैइन फ़अलतुहु लिमा फ़अलतुहु वला लिशैइन लम अफ़अलहु लिमा लम तफ़अलहु। तो आपने कभी मुझे टोका नहीं कि ये काम क्यों किया, ये काम क्यों नहीं किया, आप अखलाक के बारे में बताएं। तो वो हिदत इस हदीस के रावी हैं। रावी के बारे में, सहाबी के बारे में हम इसलिए अर्ज कर लेते हैं कि मालूम होना चाहिए, हम उन्हीं के रहीन मिन्नत हैं। सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन इस उम्मत की पहली खेप है, कुरान के असली मुखातब हैं, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार से मुशर्रफ हुए हैं। हमें उनकी तारीख मालूम होना चाहिए, उनकी सीरत मालूम होना चाहिए। फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 3 चीज़ें जिसके अंदर होंगी उसको ईमान का जायका, ईमान की हलावत, ईमान की चाशनी नसीब हो जाएगी। असल हदीस ये है जो हजरत अनस से मरवी है। 3 बातें जिस शख्स के अंदर पैदा हो गई तो उनके ज़रिए से उनको ईमान की हलावत नसीब हो जाएगी। पहली बात है मन कान अल्लाह व रसूलुहु अहब्ब इलैहि मिम्मा सिवाहुमा, कि अल्लाह और उसका रसूल दूसरी चीज़ों के मुकाबले में सबसे ज़्यादा महबूब हो जाए। ومن احب عبدا لا يحبه الا لله, और दूसरी बात किसी बंदे से भी मोहब्बत हो तो सिर्फ अल्लाह के लिए हो, किसी इंसान से मोहब्बत हो तो सिर्फ अल्लाह के लिए। ومن يكره ان يعود في الكفر بعد ان انقذه الله منه كما يكره ان يقذف في النار। तीसरी बात यह है कि इस्लाम से फिरना और कुफ्र में लौटना इतना नागवार हो कि आग में जलाया जाना पसंद कर लेगा, लेकिन कुफ्र में लौटना वो इख्तियार नहीं कर सकता, तो उसको फिर ईमान की चाशनी नसीब हो जाएगी। ईमान की हलावत जो इस हदीस में लफ्ज आया है, ये भी काबिल गौर बात है। ईमान की हलावत मिल जाएगी। हलावत तो आप जानते हैं, मिठास को कहते हैं, चाशनी को कहते हैं। तो हम लोग तो खानों की हलावत से वाकिफ हैं, जर्दे में क्या हलावत होती है और मिठाई में क्या हलावत होती है, गुलाब जामुन में क्या हलावत होती है, ज़्यादा पानी आ जाएगा ज़्यादा नाम लेंगे तो इसलिए नाम नहीं लेते हैं कि इनकी हलावत से हम लोग वाकिफ हैं। लेकिन ईमान की हलावत इन सब हलावतों से बड़ी हुई है। अगर किसी को ईमान का जायका मिल जाए तो फिर उनके सामने वो इन सारी चीज़ों को बेहैसियत समझेगा। अहलुल लैल फी लैलिहिम अलस्तु मिन अहलिल लहब फी लहबिहिम,
किसी बुजुर्ग ने कहा, जिसको ईमान की और इबादत की चाशनी मिल गई थी, कि रात के इबादत करने वाले जितना मजा पाते हैं वो खेलकूद और तमाशा करने वालों को नसीब नहीं होता है। जाइए किस वास्ते ए दर्द में खाने के बीच, जाइए किस वास्ते ए दर्द में खाने के बीच, कुछ अजब मस्ती है अपने दिल के पैमाने के बीच। शराब पीने क्यों जाएंगे? शराब से या दूसरी नाजायज चीज़ों से लज्जत हासिल करने की क्या ज़रूरत है? अपने दिल के अंदर जो शराब तहूर है, तो वो जो मज़ा दे रही है दिल की शराब, वो तो काफ़ी है। ईमानी जो हलावत है, ईमानी लज्जत है, उसके बाद हमें दूसरी लज्जतों को हासिल करने की ज़रूरत नहीं है। बहरहाल ईमान का जायका मिलने के बाद इंसान फिर उसी को तरजीह देगा। तीन चीजें जिसके अंदर होंगी वो ईमान का जायका पा जाएगा। अल्लाह और उसका रसूल सबसे ज्यादा महबूब हो, ये अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, यही ईमानी सरमाया है। وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ, جو لوگ ایمان لائے وہ اللہ سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں, اللہ کی محبت ان کے رگ و ریشے میں سمائی ہوئی ہوتی ہے, رچی بسی ہوئی ہوتی ہے۔ اگر انسان ایمان کی آنکھ سے دیکھے اور ایمان کی عقل سے غور کرے تو وہ اللہ سے ضرور محبت کرے گا, کیونکہ اس کو پیدا کرنے والا اللہ, اس کو رزق دینے والا اللہ, اس کو یہ خوبصورت جسم عطا کرنے والا اللہ۔ غور کرے جو اللہ کی نعمتیں ہیں, اللہ کے احسانات ہیں, اللہ تعالیٰ جو دعائیں سنتا ہے, اللہ تعالیٰ نے جو راحت عطا فرمائی ہے, کس قدر اللہ تعالیٰ نے ہم پر انعامات کی بارش فرمائی ہے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر اللہ کی نعمتوں کو شمار کرو تو شمار نہیں کر سکتے۔ تو انسان اپنے محسن کو پسند کرتا ہے, اپنے ماں باپ سے محبت کرتا ہے, کیوں؟ کیونکہ وہ احسان کرتے ہیں۔ جس نے احسان کر دیا انسان اس کا غلام بن جاتا ہے۔ تو اللہ سے بڑھ کر کوئی احسان کرنے والا ہے؟ نہیں۔ اللہ سے بڑھ کر کسی کے اندر کوئی کمال ہے؟ کسی کمال کی وجہ سے انسان محبت کرتا ہے, کمال کی وجہ سے انسان محبت کرتا ہے۔ کسی ہیرو پر لوگ لٹو ہو جاتے ہیں اور اس کے عاشق ہو جاتے ہیں, اسی کا ذکر کرتے ہیں۔ کوئی کھلاڑی ہے, کوئی اس کا دیوانہ ہو جاتا ہے, اور کیا مارتا ہے وہ, اور کیا اس کا ہنر ہے, لوگ اس کی کیوں کمال کی وجہ سے۔ تو اللہ سے بڑھ کر کسی کا کمال ہے؟ اللہ کی ایک مخلوق پر غور کر لیجیے آپ, یا ایک مخلوق کے ایک حصے پر غور کر لیجیے, یا اللہ کی جو صناعی ہے اس پر غور کیجیے کہ اللہ کے علاوہ کوئی یہ کام انجام دے سکتا ہے؟ اللہ نے جو حسین جمیل چیزیں بنائی ہیں کوئی بنا سکتا ہے؟ تو پھر اللہ کی کاریگری کیسی ہوگی کہ اللہ نے ایسی ایسی چیزیں بنائی؟ حسن پری ایک جلوائے مستانہ ہے اس کا, حسن پری ایک جلوائے مستانہ ہے اس کا, ہوشیار وہی ہے کہ جو دیوانہ ہے اس کا۔ پری کو حسن دیا اللہ تعالیٰ نے, تو اللہ کا جلوہ دیکھو کہ اللہ کا جلوہ کیا ہوگا۔ جب پری کا یہ حسن ہے تو خالق نے جس نے اس کو بنایا ہے اس کی صناعی پر غور کرو, اس کی خالقیت پر غور کرو, اس کی کاریگری پر غور کرو۔ تم پری کے دیوانے نہیں بنو گے, پری تو اللہ نے تمہارے لیے بنا ہی دی ہے, لیکن پری کو بنانے والے کے تم دیوانے بن جاؤ گے۔ حسن پری ایک جلوائے, آتش لکھنوی کا شعر ہے, حسن پری ایک جلوائے مستانہ ہے اس کا, ہوشیار وہی ہے کہ جو دیوانہ ہے اس کا۔ اس کا نہیں, پری کا نہیں, اس کا, بنانے والے کا۔ وہ یاد ہے اس کی کہ بھلا دے دو جہاں کو, حالت کو کرے غیر, وہ یارانہ ہے اس کا۔ اللہ کی یاد اگر انسان
अल्लाह की याद में डूब जाए तो फिर दो जहां की याद से वो बेगाना हो जाए, और अल्लाह से दोस्ती हो जाए तो फिर हालत को करे गैर, इंसान की हालत ही अलग हो जाए, दूसरी हो जाए। तो बहरहाल अल्लाह की मोहब्बत हम लोग इससे वाकिफ ही नहीं कि अल्लाह की मोहब्बत भी होना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत होना फितरी बात है एक मोमिन के लिए, क्योंकि ईमान किनके जरिए से मिला? जरिया अगर जरिए से मोहब्बत होगी, आपको अपने वालदेन से मोहब्बत है, उनके जरिए से आपको वजूद मिला, किसी के जरिए से कोई काम बन गया तो उससे मोहब्बत हो जाती है। तो क्या जरिए के तौर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर और कोई जात है कि जिनसे और इससे बढ़कर कोई खैर मिली? ईमान उनके हाथों के जरिए हमको नसीब हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से हमको। अगर आप ना आते और आप ईमान की दावत ना देते और ये तकलीफें ना गवारा करते तो हमें ईमान नहीं नसीब होता। इसीलिए एक मर्तबा हजरत उमर रजी अल्लाह तआला उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह, मुझे आपसे सबसे ज्यादा मोहब्बत है सिवाय अपनी जान के। आपने फरमाया कि नहीं ए उमर, यहां तक कि मैं जान से भी ज्यादा महबूब हो जाऊं। मतलब ये भी हकीकत और ईमान के आला दर्जे के खिलाफ है कि तुम अपनी जान को अलग कर रहे हो कि मुझे हर चीज से ज्यादा महबूब है सिवा आपकी जान के। अभी ईमान का दर्जा नहीं मिला। तो फिर फरमाया कि अल्लाह के रसूल, अब मैं वादा करता हूं कि आपको अपनी जान से भी ज्यादा अजीज रखूंगा, और अब मैं समझ गया आप मुझे मेरी भी जान से ज्यादा अजीज है, मेरी जान से भी ज्यादा अजीज। फरमाया अलान या उमर, अब तुमने सही बात कही है। यह है ईमान की हकीकत कि जान से भी ज्यादा अजीज हो। तो जान चली जाए क्या हरज है, फिर अल्लाह दे देगा जन्नत में। लेकिन अगर अगर ईमान चला गया तो फिर तो इंसान दुनिया और आखिरत से गया काम से। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए ही से सरमाया मिला है, सबसे बढ़कर सरमाया। तो हमें अल्लाह तबारक व तआला से और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत होना चाहिए, सबसे बढ़कर होना चाहिए। लेकिन एक बात यह है कि मोहब्बत का पता कैसे चलेगा? मोहब्बत का पता चलेगा इताअत से। कि एक तरफ अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म होगा और एक तरफ नफ्स के तकाजे हैं, ख्वाहिश होगी, टकराव होगा। क्योंकि अल्लाह ताला बुलाएगा नमाज के लिए, नींद और बिस्तर और ख्वाहिशात वो अपनी तरफ खींचेंगी। तो अगर इंसान अल्लाह के हुक्म को तरजीह दे रहा है तो पता चलेगा कि अल्लाह ताला की मोहब्बत ज्यादा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और गैरों का तरीका है। अगर इंसान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को इख्तियार कर रहा है तो पता चलेगा कि आपकी सुन्नत से ज्यादा महबूब, आपकी सुन्नत इसको ज्यादा महबूब है। तो अब हमें गौर करना चाहिए कि क्या हम इस दर्जे पर हैं, नहीं तो हमें ये चीज हासिल होना चाहिए कि अल्लाह उसके रसूल से सबसे ज्यादा मोहब्बत करने वाले हों। दूसरी बात इरशाद फरमाई, वमन अहब्ब अब्दन ला युहिब्बुहु इल्ला लिल्लाह, कि अगर किसी बंदे से भी मोहब्बत हो अल्लाह के लिए, बहुत ऊंची बात है। क्या हम किसी से अल्लाह के लिए मोहब्बत करते हैं? नहीं करते। हमें इस शख्स से मोहब्बत है, इससे नफरत है, क्यों? क्योंकि इसने हमारी बात मानी थी, हमारी बात नहीं मानता है। ये फायदा पहुंचाता है, नुकसान पहुंचाता है। तो अपनी जात के लिए इंसान मोहब्बत करता है, लेकिन अल्लाह के लिए मोहब्बत करे। अल्लाह के लिए मोहब्बत क्या? अल्लाह का बंदा है ये, अल्लाह तबारक व ताला, अल्लाह तबारक व ताला का वली है ये, अल्लाह तबारक व ताला की मखलूक है, यानी अल्लाह की निस्बत से मोहब्बत हो।
इससे हम मोहब्बत करेंगे, इसको फायदा पहुंचाएंगे तो अल्लाह खुश होगा। सिर्फ अल्लाह के लिए करें। वालदैन से मोहब्बत क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको हमारी विलादत का जरिया बनाया है। और इससे मोहब्बत क्यों? क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला ने इससे ताल्लुक रखने का हमें हुक्म दिया है, इसको फायदा पहुंचाने का हुक्म दिया। अल्लाह की मखलूक यही सोच ली थी तो अपनी जात के लिए मोहब्बत नहीं करें, अल्लाह के लिए मोहब्बत करें, जिससे भी मोहब्बत करें तो फिर हर चीज इंसान की अल्लाह के लिए हो जाएगी। और तीसरी बात यह है कि कुफ्र से एलर्जी होना चाहिए। आजकल में इस बात की बड़ी ज़रूरत है, क्योंकि जो माहौल है, जो दुनिया के अंदर जो प्रोपेगंडा किया जा रहा है इस्लाम के खिलाफ, और जो साजिशें रची जा रही हैं कि मुसलमान वो अपने दीन को, अपनी मिल्लत को छोड़ दें कितने तरीक़ों से, और हिंदुस्तान के लोग तो और ज्यादा इस पर तुले हुए हैं कि कुफ्र में लौट जाए, ये मुसलमान भी हमारे जैसे हो जाए। तो इस मौके पर हमें अगर अपना दीन अजीज नहीं होगा और हमारी औलाद के लिए हम अपने दीन को अजीज नहीं रखेंगे, इस बात की हम इस बात की तमन्ना नहीं करेंगे और इस बात का मंसूबा नहीं बनाएंगे कि हम हमारा दीन बाकी रहे और हमारी औलाद दीन पर बाकी रहे, हम दीन से किसी भी तरीके से दस्तबरदार ना हो, एक अदना चीज से भी, दीन की अदना चीज को भी ना छोड़े, तो अगर ये नहीं होगा तो फिर हमारा दीन बाकी नहीं रह सकता, फिर हमें ईमान की चाशनी कहाँ से नसीब होगी। तो ये तीन चीजें हमें हासिल होगी तो इंशाअल्लाह ताला फिर जिंदगी का लुत्फ मिलेगा, ईमान की चाशनी मिलेगी। अल्लाह तबारक व ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए, ईमान की हलावत हमें अता फरमाए। आखिर दुआ अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला नबी व अला आलिहि व सहाबा।